हेलो दोस्तों, बाइक टेक्निकल में आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से। आप देख सकते हैं मेरे पास डिस्कवर 100 एम बाइक है, जिसे मैं पूरा ओपन कर रखा हूँ। यहाँ पे इसका शो है और ये सॉकर मोडगार्ड है। इसका मैंने इंजन भी ओपन किया है हाफ, और ये इसका हैंडल टी है। ये हैंडल टी से दोस्तों इसके आवाज़ आ रहा था खुट खुट। इसका हैंडल ये जाम चल रहा है काफ़ी ज़्यादा। और ये बाइक जो है हल्का सा भी कहीं ब्रेकर वगैरह पड़ता था, उस पर जब उछाल गाड़ी जाती थी तो आवाज़ आता था खट्ट से। आप देख सकते हैं यहाँ पे बिल्कुल जंग लग चुका है इस नट पे, यहाँ पे इस जगह पे पूरा। इसके अंदर जो ग्रिस वगैरह होता कटोरी, वो छड़ा वगैरह गोलियाँ, सब पूरा ख़राब हो चुका होगा। अभी मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। मैंने इसलिए पहले सब ओपन कर लिया, इसका सॉकर वोकर पहिया वगैरह पहले हटा दिया था, ताकि मैं अच्छे तरीके से आपको मैं दिखा सकूँ इसे। ये हैंडल से मतलब जब आवाज़ आता है तो इसका जो टी है, इसे हम टी बोलते हैं इस पार्ट को। तो इसमें जो कटोरी वगैरह रहता है वही ख़राब रहता है, इस वजह से आवाज़ आता है इसमें। अब मैं इसे ओपन कर देता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ इसे। इसको ओपन करने के लिए हमें नट जो है, इस नट को ओपन करना पड़ेगा। मैं इस नट को ओपन कर लेता हूँ पहले। जंग की वजह से काफ़ी टाइट खुला नट इसका, देख सकते हैं। इसका चक नट खुल गया और ऊपर का कटोरी है, देख सकते हैं गिरिश का कितना बुरा हाल है। गिरिश ख़राब हो चुका है बिल्कुल। अब मैं दोस्तों इसे निकालने जा रहा हूँ। ये टी देख सकते हैं, नीचे इसका छल्ला वगैरह फूट गया है। इसके छल्ले देख सकते हैं, मैं करीब से दिखाता हूँ, कोशिश करता हूँ। नीचे रख, ये देख सकते हैं इसका जो गोलियाँ हैं, ये गोलियाँ टूट चुका है। ये सब ये टूट गए हैं गोलियाँ पूरा। ऐसा लग रहा है दोस्तों कीचड़, इसमें गिरिश की जगह कीचड़ में फना हुआ है पूरा ये। बिल्कुल। अब इसका एक कटोरी हमें निकालना है। इसे नीचे से हम यहाँ नीचे से राड डाल के ऊपर के साइड मार देंगे, निकल आएगा बाहर। और नीचे वाला हिस्सा ऊपर से मार देंगे। मैं करके दिखाता हूँ। चालू तो दोस्तों हमारा ये कटोरी निकल गया, देख सकते हैं नीचे ऊपर का दोनों। हमारा ये देख सकते हो कटोरी निकल गया। ये 3, 1 2 3, अभी एक यहाँ पे है, इसे निकालना बाकी रह गया है। इसको भी हम बाहर निकाल लेते हैं। दोस्तों इसको निकालने के लिए, इस यहाँ कटोरी निकालने के लिए हमें इस जगह पे नट लगा लेना, नहीं तो इसका चूड़ी ख़राब हो जाएगा। और इस प्रकार से छीनी लेके इस जगह पे हमें चोट मारना है। चोट मारेंगे घुमा घुमा के, पूरा घुमा घुमा के मार देंगे, निकल आएगा बाहर। दोस्तों देख सकते हैं हमने बाहर, ये यहाँ पे बाहर आ गया है। पीछे इसके एक वार्फर लगा हुआ है इस जगह पे। और ये जो इसका रबर वाला आइटम है, मतलब ये रबर का आइटम, ये भी इसके पीछे था, मैंने निकाला था इसे। इसका नट हम नट को हटाएंगे यहाँ से। अब दोस्तों इसका मैं इसे साफ़ कर लेता हूँ अच्छे तरीके से। इसको पूरा अच्छे से साफ़ कर देंगे। उसके बाद इसमें नया हम वालडेफर डालेंगे। मैं वालडेफर लेके आ चुका हूँ इसका। दोस्तों ये इसका वालडेफर है, AF कंपनी का वालडेफर में लेके आया हूँ, AF का। अब इसके अंदर लगाएंगे। ये गोलियां हैं इसके। देख सकते हैं दोस्तों, इस पे भी AF आपको देखने को मिलेगा लिखा हुआ कटोरी के ऊपर। ये हमारा दोस्तों नीचे का है, इस जगह का ये वाला हिस्सा। वारफल दोस्तों नहीं दिया, वारफल पुराना ही लगाना पड़ेगा हमें। यही इसमें वारफल नहीं निकलता है। बहुत मामूली सा था। अब वारफल में डाल देता हूँ इसके अंदर।
अब इसका एक कटोरी डालेंगे। देख सकते हैं इस प्रकार से डालना है। इधर से दिखा देता हूँ, देख सकते हैं इस पोजीशन को हम नीचे की साइड रखेंगे ऐसे। अगर आपके पास कोई पाइप दोबारा हो इसका जुगाड़ तो पाइप इसमें डाल के आप खोल सकते हैं, नहीं तो 28 नंबर का ये स्पिनर ऐसे लगा के मतलब इसमें हमें ये जो इसका पुराना वाला है, ये पुराने वाले को इसको डाल देते हैं। ये दोस्तों हमारा बैठ गया है। अब जो इसके साथ में आइए इसको हम ऊपर लगाएंगे। अब एक कटोरी जो है यहाँ नीचे लगेगा, ये वाला, इसको हम यहाँ पे लगाएंगे। दोस्तों मेरा हथौड़ी जो है वो आज ही टूट गया है, मतलब यहाँ पे उखड़ गया, उसका लकड़ी का बेड जो लकड़ी का था वो टूट गया, इसलिए मुझे अभी उसे मैं टाइम मिलेगा फिर उसे मैं सही कर लूँगा। तो फिलहाल के लिए इससे मैं काम कर रहा हूँ। पर्पल का कूलर जो है ओल्ड मॉडल का। इसके अंदर हमारा एक बैठ गया। अब ये जो है एक बचा हुआ है, इसको हम ऊपर की साइड यहाँ पे लगाएंगे इस वाले को। दोस्तों हमारा ऊपर बैठ गया एक कटोरी। दोस्तों मैं ग्रीस लगा देता हूँ दोनों यहाँ भी और नीचे भी, और इस जगह पे भी ग्रीस का प्रयोग करेंगे। अब छड़े को ऊपर लगाऊंगा मैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं इसमें कितने बेरिंग वगैरह मतलब गोलियाँ कितने लगी हैं, मैं एक बार गिनती कर लेता हूँ। शायद 24 या 23 ऊपर बैठता है, मैं आपको गिन के दिखा देता हूँ। 24 लगा है दोस्तों ऊपर की साइड में, और नीचे भी, या फिर मैं इसको यहाँ पे लगा दूँ वहाँ अंदर चिपका दूँ, बात एक ही रहेगा, यहीं पे लगा सकते हैं। नीचे का भी दोस्तों हमने देख सकते हैं बैठा दिया पूरा। अब मैं इसे फिट कर देता हूँ, मतलब इसे भी गिन लेता हूँ कितने पूरे बैठे हैं। 22 हैं। यहाँ से एक हटा के 23 कर लेता हूँ। 23 रहेगा, दोनों में कर देते हैं। वही है फिटिंग, 23 हल्का हल्का गैप भी रहना चाहिए इसे नहीं घूमने के लिए। अब दोस्तों इसको हम क्या करेंगे, इसके अंदर फिटिंग करेंगे। इसको कैसे डालेंगे देख सकते हैं, जिस प्रकार से मैं डाल रहा हूँ ये घुस गया। अब एक हमारा जो लास्ट का बचा हुआ था कटोरी, इसको ऊपर से यहाँ पे लगा देंगे, इसको ऊपर से डालेंगे। और इसका जो डेस्क कवर है, कचरा वचरा धूल मिट्टी ना जाने वाला, उसे यहाँ पे लगा देंगे। ये खराब हो चुका है और ये मिला भी नहीं मुझे। और अब इसका जो नट है, नट मैंने कहाँ रखा था, ये रहा। ये जो नट है इस नट को लगाएंगे, इसे टाइट कर देंगे यहाँ पे। दोस्तों अगर आप सब मुझे पहली बार मुझसे जुड़े हैं, पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं, तो चैनल को कृपया करके सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को चालू कर लें। और बेल आइकन चालू करने को क्यों बोल रहा हूँ, घंटा जो होता है घंटा को दाब देना, इससे मैं कोई भी वीडियो अगर अपलोड करता हूँ यूट्यूब पे तो आपके पास उसका नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा और फटाक से हमारे वीडियो देख के आप लाभ उठा सकते हैं।
दोस्तों मैंने नीचे से चोट मारा, चोट मारते ही देख सकते हैं ये देखो हिलने लगा, ये पूरा हिल रहा है। ये जो हल्का फुल्का बैठा नहीं रहता वो बैठ जाता है हल्का छोड़ने पे। अब इसे टाइट करेंगे, एक बार फिर हल्का फुल्का मारेंगे चोट। दोस्तों हमारा टी जो है बिल्कुल फर्स्ट क्लास टाइट हो गया है और बिल्कुल फ्री चल रहा है, बिल्कुल भी जाम नहीं है। अब इसमें ना डग है ना कुछ है। अब चाहे ब्रेकर खुदाओ गड्ढा खुदाओ बिल्कुल भी आवाज़ है। इस जगह पे जब खट से आवाज़ आता था अब वो नहीं आएगा। ठीक है, अगर हैंडल कॉन्सेप्ट आपको बनाना है मतलब फिटिंग करना तो भाई इसका इसी प्रकार से पूरा आगे पे खोलना पड़ेगा। जितना भी सिस्टम होता है पहिए सॉकर वॉकर सब कुछ इसका वाइजर सब हटाना पड़ेगा, जब भी आप इसका काम कर सकते हैं। अब मैं दोस्तों पूरा बांध दूंगा बाइक को। हमारा कंप्लीट हो चुका 100T वार्डे सर। थैंक यू दोस्तों, वीडियो में बस आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो में मिलते हैं।